हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल फिट फ्लाई। आज हम बात करेंगे कतर एयरवेज के हायरिंग के बारे में। कतर एयरवेज ने कैबिन क्रू के हायरिंग के लिए पोस्ट किए हैं। मैं आपको बताता हूँ किस किस जगह के लिए उन्होंने पोस्ट किए हैं। सबसे पहले हायरिंग है वो है दिल्ली, हैदराबाद, चेन्नई, अमृतसर, अहमदाबाद, गोवा, मुंबई एंड कोलकाता। ये जगह हैं, प्लेसेस हैं जहाँ पे हायरिंग होगी कतर एयरवेज की। और द कस्टमर सर्विस एक्सपीरियंस, जो भी एक्सपीरियंस कैबिन क्रू के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटीज़ है, क्योंकि कतर एयरवेज हमेशा हायरिंग नहीं करती है। इवन ईयर में फर्स्ट 1 या 2 बार, उससे ज़्यादा हायरिंग इनकी नहीं होती है। तो इसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, इसके कैसे फॉर्म फिल करना है, क्या प्रॉपर लिंक है, मैं सारे जगहों के हिसाब से दिल्ली, अमृतसर, कोलकाता, हैदराबाद, चेन्नई जो भी है सबके लिंक डाल दूंगा, जाके आप डायरेक्ट वहाँ से अप्लाई करें। और कैसे अप्लाई करना है ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। पहले आपको मैं रिक्वायरमेंट्स बता देता हूँ क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, उसके बाद मैं आपको बता दूंगा कि कैसे कैसे आपको फॉर्म फिल करना है, लिंक ओपन करना है, क्या ओपन करना है, सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले अगर मैं रिक्वायरमेंट्स की बात करूँ तो इन्होंने सबसे पहले रिक्वायरमेंट मेंशन किया है, द मिनिमम एज विल बी 21 ईयर्स। जो 21 ईयर्स मिनिमम एज अगर आपकी नहीं है तो आप कतर एयरवेज के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो, कतर एयरवेज में आप नहीं जा सकते हो एज अ क्रू, राइट। देन द मिनिमम आर्म रेंज इज अ 1212 सेंटीमीटर, 212 सेंटीमीटर ऑन द टिप टोज। टिप टोज पे आपके 212 सेंटीमीटर का रीच होना चाहिए। हर एयरलाइंस में ऐसा होता नहीं है। इंडियन एयरलाइंस में ये होता है कि आपको गर्ल्स के लिए 155, 157 सेंटीमीटर, 160 सेंटीमीटर, अलग अलग एयरलाइंस की क्राइटेरिया है, उन्हें हाइट चाहिए होती है। बट इन्हें आर्म रीच चाहिए होता है 212 सेंटीमीटर्स का, ठीक है। तो मिनिमम एजुकेशन इज अ हाई स्कूल। इवन ये एजुकेशन में मिनिमम हाई स्कूल तक ढूंढते हैं। अगर हाई स्कूल भी है आपके पास, आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। देन द फ्लुएंट इन द रिटेन एंड स्पोकन इंग्लिश। आपको इंग्लिश मैंडेटरी होनी चाहिए कि आपको कुछ नहीं पता कि आपका बेस कहाँ होगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें तो आपके बेस बाहर भी हो सकता है, दोहा भी हो सकता है कतर में, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो आपको इंग्लिश मैंडेटरी है, इंग्लिश एंड हिंदी, ठीक है। एबिलिटी टू स्पीक अनदर लैंग्वेज इज एन एसेट। अगर आपको कोई दूसरा लैंग्वेज आता है तो आपके लिए एक एसेट है, आपके लिए एक अच्छी बात है कि आपको दूसरा का लैंग्वेज आता है। एक्सीलेंट हेल्थ एंड फिटनेस, हेल्थ एंड फिटनेस होना चाहिए। अगर आप फिट रहोगे तभी फ्लाई कर पाओगे, कोई प्रॉब्लम है तो आप फ्लाई नहीं कर पाओगे, ठीक है। विलिंग टू रिलोकेट टू दोहा, इसमें क्लियर मेंशन किया हुआ है कि अगर आपका जॉब होता है या फिर ट्रेनिंग होती है तो आपको विलिंग टू रिलोकेट टू दोहा, आपको दोहा जाना पड़ सकता है, ठीक। आउटगोइंग पर्सनैलिटी विद अ गुड इंटरपर्सनल स्किल्स एंड द एबिलिटी टू वर्क विद अ मल्टीनेशनल टीम, क्योंकि आप जहाँ भी जाओगे आपको एक टीम मिलेगी जो मल्टीनेशनल टीम होगी। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके इंडिया के फ्रेंड्स होंगे, इंडिया के कैबिन क्रू होंगे, उसमें आपके वहाँ फ्रेंड्स नहीं होंगे। तो आपको मल्टीनेशनल टीम में काम करना होगा। कोई इंडिया से है, कोई ऑस्ट्रेलिया से, कोई अमेरिका, कोई कतर, अलग अलग जगहों से है। तो आपको एक मल्टीनेशनल टीम में वर्क करने के लिए एक कैपेबिलिटी अंदर एडेप्टेशन होना चाहिए कि आपको अडेप्ट कर लेना है कि मल्टीनेशनल टीम में काम कर रहा है, तभी आप किसी इंटरनेशनल एयरलाइंस में काम कर पाओगे। देन द पैशन फॉर द सर्विस यानी लव फॉर योर वर्क, मतलब आप जो भी काम करो उसमें मन लगा के करो। ये सारी चीज़ें रिक्वायरमेंट्स और क्वालिफिकेशंस दी हुई हैं, ठीक है। टू बी पार्ट ऑफ एन एक्स्ट्रा, ये सारी चीज़ें हैं। एंड हाउ टू अप्लाई फॉर दिस जॉब, मैं आपका एक प्रॉपर वीडियो बनाता हूँ, उसमें बताता हूँ आगे आपको कि कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या लिंक ओपन करना है, कहाँ पे सर्च करना है। मैं प्रॉपर कतर एयरवेज करियर, गूगल पे आप जाओगे तो कतर एयरवेज करियर डालोगे, सर्च करोगे तो वहाँ क्या क्या ओपन होगा, फिर कहाँ ढूंढना है, क्योंकि कतर एयरवेज की साइट थोड़ी डिफिकल्ट है इंडियन डोमेस्टिक एयरलाइंस की साइट्स की वजह से, ठीक है, थोड़ा उनसे डिफर करता है। तो मैं सारी चीज़ें आपको बताता हूँ कि कैसे कैसे अप्लाई करना है, कैसे करना है, कि आपको क्या टाइप करना है गूगल पे, तो आपकी सारी चीज़ें ओपन होंगी। सबसे पहले अगर टाइप करते हैं कतर एयरवेज, मैंने टाइप किया हुआ था, यहाँ पे ओपन हो रहा है कतर एयरवेज करियर। ओके, आपको कतर एयरवेज करियर टाइप करना है, बट मैं जो लिंक दूंगा आपसे, उससे आप डायरेक्ट ओपन कर सकते हो। आपको कैबिन के लिए वीडियो है, कैबिन क्रू के लिए वीडियो बनाया मैंने, तो कैबिन क्रू के लिए ओपन करते हैं। तो कैबिन क्रू एंड द कैबिन सर्विसेज, ये कतर एयरवेज की ऑफिशियल वेबसाइट है, आप यहीं से अप्लाई करना, आपको किसी थर्ड पार्टी के थ्रू अप्लाई नहीं करना। कैबिन क्रू का आप ओपन करोगे पोर्टल, तो सबसे पहले यहाँ पे दिखा रहा है कोलकाता का। मैं सारे के लिए मैंने कोलकाता का लिंक ओपन किया। अगर आप कोलकाता का लिंक ओपन करोगे तो कोलकाता का ओपन होगा। ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिख रही होगा, आपको मैं दिखाता हूँ इंडियंस कहाँ कहाँ के दिए हुए हैं। कोलकाता, आप नीचे करते जाओ, नीचे करते जाओ, नेक्स्ट पेज करते हैं, तो हर जगह के जितना मैंने मेंशन किया हर जगह के लिए है। यहाँ पे नीचे जाओ, मुंबई, ठीक है, गोवा, ये सारी चीज़ें हैं। तो इसे अप्लाई करने कैसे करना है, अगर मुंबई ओपन करते हैं सबसे पहले, किसी भी लोकेशन के लिए आपको अप्लाई करना है इंडियन के लिए, तो मैं आपको बताता हूँ। ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट खुली, ये मैंने आपको क्वालिफिकेशंस बताई कि क्या क्या क्वालिफिकेशंस है। मिनिमम एज 21, मिनिमम आर्म रीच, ये सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी वीडियो में, ठीक है। उसके बाद आपको अप्लाई नाउ पे जाना है, अप्लाई नाउ करना है, और इसका क्लोजिंग डेट 15 है। मैं आपको आगे बताता हूँ कि इसका क्लोजिंग डेट ऊपर मेंशन किया हुआ था, यहाँ पे लिखा हुआ था ये 15 तक है।
ये आपको प्राइवेसी एग्रीमेंट है, इसको एक्सेप्ट करना है, ठीक है। आपको सबसे पहले डालना अपना पर्सनल डिटेल्स, देन एक्सपीरियंस एंड एजुकेशन एंड द जॉब स्पेसिफिक क्वेश्चंस एंड देन सबमिट। आपको पर्सनल डिटेल्स डालना है, ठीक है, अपने बारे में डालना। अगर आप लिंक्डइन के थ्रू भी आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग को CV अपलोड करना है, ठीक है। सबसे पहले अगर आपको टाइटल में अपना फर्स्ट नेम डालना है, जैसे आप अपना नेम डालो, जैसे मैं अपना नेम डालता हूँ, ठीक है। देन द लास्ट नेम, नेशनैलिटी एट द प्रेजेंट, आपको नेशनैलिटी डालनी है अपनी। आप आई टाइप करो इस पर, इंडियन, ओके। देन प्लीज सेलेक्ट द, इसमें भी आपको इंडिया करना है, कंट्री आपको डालनी, फिर नेशनैलिटी डालनी, सिटी ऑफ रेसिडेंस, मैं जैसे दिल्ली, तो आई जस्ट पुट दिल्ली इनसाइड, ठीक। देन द कंट्री कोड, आपका कंट्री कोड क्या है, +91, हमारा कंट्री कोड है वो है 91, +91। कोई आप मोबाइल नंबर पुट इन कर सकते हो, ठीक है। कोई भी आप मेल अपना पुटिंग कर सकते हो। मैं अपने ऑफिशियल मैं अप्लाई कर चुका हूँ, तो मैं इसमें सारी चीज़ें आपकी कुछ भी टाइप कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मेल आपको डालना है, जैसे मैंने अपना कोई भी मेल डाल दिया। आपको अपना ऑफिशियल वेबसाइट मेल डालना है। हैव यू प्रीवियसली बीन एम्प्लॉयड विद द कतर एयरवेज ग्रुप, आपको यस या नो। अगर आपने पहले कतर एयरवेज के साथ काम किया तो आपको यस करना है, अगर नहीं किया तो आपको नो करना है। देन डू हैव अ रिलेटिव करेंटली एम्प्लॉयड और अप्लाइंग टू एनी बिजनेस विद कतर एयरवेज, नो। अगर आपके कोई रिलेटिव वर्क करते एम्प्लॉयड हैं अभी, तो आप उनके लिए डाल सकते हो। सोर्स टाइप आपको कहाँ से पता चला, सोशल नेटवर्क, न्यूज़पेपर, वेबसाइट, आप कुछ भी डाल सकते हो। और वेबसाइट, सोशल नेटवर्क कर देता हूँ मैं जैसे, और सोशल नेटवर्क कहाँ से आपने, जैसे मैं इंस्टाग्राम, तो इसमें कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे आगे CV के लिए ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। अगर आप अपना CV अपलोड करते हैं यहाँ पे अभी मेरा CV अपलोड हो रहा है, ठीक है। अपलोडिंग में थोड़ा टाइम लेता है। मैं आपको इसमें ये तब तक ये बता देता हूँ कि कतर का कहाँ पे दिखा रहा है कि लास्ट डेट कहाँ पे है। जब आप ओपन करोगे तो यहाँ प्रॉपर लिखेगा कि अप्लाइंग डेट क्या है लास्ट। मैं किसी लोकेशन के लिए ओपन करूँ, जैसे कोलकाता, जो क्लोजिंग डेट है इसकी 15 जनवरी, यानी आपको 3 से 4 दिनों के पास टाइम, आपके पास 15 जनवरी तक ये पोर्टल क्लोज हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है दोहा कतर एंड द क्लोजिंग डेट इज द 15 जनवरी, ठीक है। यहाँ पे अभी अपलोड हो रहा है CV। जब CV अपलोड हो जाएगा तो आपको एक्सपीरियंस एजुकेशन डालना है। अगर जहाँ भी आपने एज ए क्रू वर्क किया है वो सारी चीज़ आपको मेंशन करनी है। एक्सपीरियंस डालना, अपना एजुकेशन डालना है, क्वालिफिकेशंस, ठीक है। देन आप जो जॉब स्पेसिफिक क्वेश्चंस आते हैं 2 से 3, वो आपको सबमिट करना। वो ईजी क्वेश्चंस होते हैं, वो कोई हार्ड, कोई आपका इंटरव्यू नहीं हो रहा, वो सारे क्वेश्चंस होंगे। उसके बाद देन आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी है, काफ़ी इजी है। मैं इसका प्रॉपर लिंक हर जगह के हिसाब से आपको मैं लिंक बायो में डाल दूंगा, आप वहाँ से ओपन करके देख सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। इससे आपको एविएशन के सारे जॉब्स के अपडेट मिलते हैं। फ्रेशर्स के लिए, एक्सपीरियंस के लिए जो भी जॉब्स आते हैं मैं उन पर वीडियोस बनाता हूँ, स्पेशली ग्राउंड स्टाफ एंड कैबिन क्रू, ठीक है। तो ये सारे अगर आपको अपडेट चाहिए, अगर कोई एविएशन में इंटरेस्टेड है तो उन्हें आप मेरा इंस्टाग्राम का ID भी मेंशन कर सकते हैं, मैं लिंक में डाल दूंगा। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं या फिर मुझे मैसेज करें। मुझे मैसेज आते हैं, मैं सबके रिप्लाई करता हूँ, कोशिश करता हूँ सबके रिप्लाई करूँ। तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, उनके साथ शेयर करें जो भी एविएशन लवर्स हैं, उन्हें एविएशन में इंटरेस्ट है अगर जॉब करने का, तो अभी इंडस्ट्री में जॉब्स हैं तो आप उन्हें अप्लाई करें, ओके। चलो, थैंक यू फॉर वॉचिंग, ऑल द बेस्ट।